देखिए दोस्तों, मेरे सामने एक स्प्लेंडर प्रो है। असल है क्या ना, वीवर्स इसकी गाड़ी के इंजन से ना टाइमिंग चैन की सी साउंड आ रही है। ऐसा लग रहा है जैसे इंजन में अभी भी टाइमिंग चैन की आवाज़ आ रही है। इसके अंदर मैंने कुछ टाइम पहले टाइमिंग चैन का काम किया है, भी ज़्यादा समय नहीं हुआ है। फिर भी वीवर्स इसके अंदर से जो है ना, ऐसा लगता है कि जैसे टाइमिंग चैन आवाज़ कर रही है। उसके लिए आपको बताते चले, हमने इसके अंदर सारी चीज़ें बढ़िया और ओरिजिनल ऐड की थी। इसका रोलर सारी चीज़ों को बढ़िया से अपनी जानती में काम करा। फिर भी वीवर्स इस गाड़ी के अंदर जो है ना टाइमिंग चैन की आवाज़ लग रही है। अब इस चीज़ को मैकेनिक लोग समझ सकते हैं, लेकिन कस्टमर या फिर राइडर को ये पता नहीं कि आखिर ये आवाज़ कहाँ से आ रही है। उसको तो सेम ये लगता है कि गाड़ी के अंदर से जैसे टाइमिंग चैन की आवाज़ आ रही है। तो इस वीडियो में हमारा बताना मकसद रहेगा कि आखिर इसमें से क्या आवाज़ आ रही है, वो हम आपको बताते चले। और वीवर सबसे पहले ये बताऊं, सबसे ज़्यादा टाइमिंग चैन की शिकायत वो हीरो की बाइक में ज़्यादा शिकायत रहती है। स्प्लेंडर प्रो, पैशन प्रो, सीडी डीलक्स, एचएफ डीलक्स या फिर बजाज की डिस्कवर वगैरह ऐसी बाइकों में जो है ना ज़्यादा टाइमिंग चैन की शिकायत आती है। लेकिन सबसे ज़्यादा हीरो की बाइक में टाइमिंग चैन की शिकायत आती है, क्योंकि इन बाइक की जो टाइमिंग चैन होती है वो ऑयल के प्रेशर से काम करती है। जितना ऑयल का सर्कुलेशन बढ़िया रहेगा, उतना ही गाड़ी के अंदर अच्छे से पंप वगैरह जब सारी चीज़ें अच्छे से काम करती हैं या फिर अच्छी क्वालिटी का ऑयल होता है, फिर जो है जल्दी से आवाज़ नहीं आती है। लेकिन ऐसी प्रॉब्लम ज़्यादातर आप कितनी भी ओरिजिनल डाल लें या फिर हम काफ़ी अच्छे से काम करते हैं, फिर भी ये शिकायत हीरो की बाइक में जल्दी आ जाती है। अब सबसे पहले आपको ये आवाज़ सुनाना चाहेंगे। इसके अंदर जो आवाज़ आ रही है वो आप सुनना चाहिएगा। आप इसमें महसूस करिएगा क्या आवाज़ आ रही है। फिर मैं इसकी आवाज़ में बदलाव करके दिखाता चलूँगा कि आखिर ये आवाज़ किस चीज़ से आ रही है। मैंने चाबी स्विच को ऑन किया है और थोड़ा महसूस करिएगा कि आखिर ये किस चीज़ की आवाज़ है। ये हल्की हल्की जो छनछनाहट की आवाज़ आ रही है, वीवर से ये आवाज़ आ रही है। अब वीवर इसको जैसे ही अगर कुछ मैं इंजन को हीट कर दूंगा फिर आवाज़ नहीं आएगी। जब बाइक थोड़ी गर्म पड़ जाती है फिर आवाज़ थोड़ी हल्की हो जाती है। चलिए गाड़ी बंद कर लेते हैं। असल प्रॉब्लम क्या है ना, इसकी टाइमिंग प्लेट को खोल लेते हैं और खोलने के बाद आपको दिखाते चलेंगे आखिर मुझे इसमें क्या करना होगा। बेटा टाइमिंग प्लेट खोलिएगा, इसके 10 नंबर का वोल्टो साइड से खोल कर इसकी प्लेट खोलते हैं। अभी आपको दिखाते हैं कि आखिर ये प्रॉब्लम कहाँ से आ रही है, क्योंकि थोड़ा सा मुझे भी परेशान होना पड़ा, लेकिन फिर समझ आ गया कि आखिर इसके अंदर क्या प्रॉब्लम हो सकती है। यहाँ तक कि इसके बोल्ट को भी हमने चेंज किया, ये रोलर वाला, फिर भी वीवर तो जो है ना आवाज़ इसके अंदर बनी की बनी रह रही थी। टामी दीजिएगा, इसके नट को ओपन कर लेते हैं। इसके रोलर को नट को ओपन कर लिया और सबसे पहले आपको बताएं, इसके पहले भी हमने ये दूसरा वाला नट चेंज करके देखा, फिर भी सेम वीवर से वही आवाज़ आ रही थी। इसको ओपन कर लिए हैं। अब क्या करेंगे, इसके टाइमिंग गरारी के 2 8 नंबर के बोल्ट खोल के और गरारी को बाहर निकालेंगे। देखिए दोस्तों, हमने इसको खोल के ना इसके रोलर को निकाला है, बड़े वाले। इसमें क्या, अगर आप गौर से देखें तो हल्का ये डिफेक्ट है, इस तरीके से निशान आ रहा है। जो यहाँ पे देखिए, ये 2 जगह आपको निशान दिखता होगा ना, ये रोलर जो है डिफेक्ट है। हालांकि ये हीरो का ओरिजिनल ही लगाया था वीवर से, नया माल भी या फिर कोई भी ऐसा पार्ट्स जो होता है वो डिफेक्ट निकल आता है। सिर्फ यहाँ देखिए हल्के जो 2 निशान आ रहे हैं ना, सिर्फ इसी की वजह से इंजन के अंदर साउंड आ रही थी। अब क्या करेंगे वीवर से, इसको चेंज कर देंगे। इसको चेंज करके दूसरा हीरो का लगा देंगे। हमने ये जेनवन ले लिया है हीरो का, इसको ऐड कर देते हैं और इसका बोल्ट चेंज कर देते हैं। फटाफट इसके रोलर को यहाँ से डाल के इसको लगाते हैं, उसके बाद फिट करके आपको आवाज़ सुनाते चलेंगे क्या वीवर से इसकी आवाज़ सुधरेगी या नहीं। फिलहाल तो इसके रोलर से ही आवाज़ आ रही थी, इसको मैं चेंज कर देता हूँ और फटाफट फिट करके आपको दिखाता चलूँगा। टाइम इनको परफेक्ट सब जगह लेके तभी आपको सुनाते हैं। दोस्तों गाड़ी को कंप्लीट फिट कर दिए हैं, इसका रोलर का नट वगैरह सारी चीज़ चेंज की है। गाड़ी को स्टार्ट करते हैं, आवाज़ सुनिएगा। देखिए वो आवाज़ नहीं आ रही है, जो किनकिनाहट टाइप की आ रही थी वीवर, सब नहीं आ रही है वो।
हमने गाड़ी बंद कर दी बीबर। जो आवाज़ आ रही थी ना वो ये रोलर डिफेक्ट है, यहाँ पे इसने अपने निशान छोड़े हैं, इसी की वजह से ना हल्की जो टाइमिंग चेन की सी आवाज़ लग रही थी, सिर्फ इसकी वजह से आ रही थी। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे अगर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बीबर जरूरी नहीं है हर टाइम टाइमिंग चेन से ही प्रॉब्लम हो, कई ऐसी प्रॉब्लम है, पुश रॉड की प्रॉब्लम, गाड़ी के अंदर इसके ऑयल की एयर भी हो सकती है, ऐसी कई चीज़ें बीबर आवाज़ कर सकती हैं।